दूर दूर, खने जंगल के बीच में, छिपा हुआ था परियों का एक खूबसूरत शहर. वहां रंगीन फूलों से बने घर थे, जमकते हुए जर्नों से नदियां बहती थी और पेडों पर मीठे फल लगे हुए थे. इस शहर में सैक्रो परियां रहती थी. उनके पंक रंगीन तितलियों जैसे थे और उनकी आवाजें छंकारती हुई घंटियों जैसी मीठी थी. परियां सुबव फूलों से रस पीती, पेडों पर जूलती और जादू की कला सीखती थी. एक दिन काले धुएं का गुबार उठाता हुआ जंगल में आ गया. दो बड़े, दरावने ड्रैगन आग उगलते हुए परियों के शहर की तरफ बढ़ रहे थे. परियां घबरा गई, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी. बड़ी परी, तारा, ने सब को बताया कि वे मिलकर ड्रैगन को भगाएंगी. परियों ने मिलकर जादू की रोशनी से ड्रैगन की आँखों को चकाचौंद कर दिया. फिर, उन्होंने फूलों से बनी पानी की धार से ड्रैगन को भगा दिया. ड्रैगन परेशान होकर वापस जंगल में चले गए. परियां खुशी से नाचने लगी. उन्होंने मिलकर अपने खूबसूरत शहर की रक्षा कर ली थी. इस जीत के बाद परियों का शहर और भी मजबूत बन गया. वे अब भी खुशी से रहती थी, हमेशा इस बात के लिए तयार रहती थी कि अगर कोई खत्रा आए तो वे मिलकर उसका सामना करें.